क्लिक करें सब्सक्राइब बटन पे और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो जी हाँ फ्रेंड आज हम बात करने वाले हैं, ये कॉफ़ी मग है। ये देखें, इसका आज हम अनबॉक्स करेंगे। ट्रैवल मग 470 मिली का इसका कैपेसिटी है। इसमें दोनों साइड पे यूज़ कर सकते हैं। RF 5133 इसका मॉडल नेम है जी। ये देखिए कुछ बॉक्स है इसका इस तरह का। ये देखें, इसकी डिटेल लिखी हुई है, मॉडल नेम लिखा हुआ है, इसको कैसे क्लीन करना है वो लिखा हुआ है। रॉयल फोर्ड का है ये ट्रैवल मग 470 मिली का। तो इसको देखते हैं कैसा है, ये चेक करते हैं इसको। ये कुछ इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है इसकी, ये टॉप पे है इस पर। तो फ्रेंड जल्दी से इसको खोल लेते हैं और देख लेते हैं कि कैसा है ये। आप दोनों साइड पे यूज़ कर सकते हैं, ये इसको कोल्ड भी यूज़ कर सकते हैं, हॉट भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखें फ्रेंड, बॉक्स से हम निकाल लिया है। ये फर्स्ट लुक इसकी, ये देखें जी, कंपनी का मोनोग्राम रॉयल फोर्ड प्योर स्टेनलेस स्टील का लगा हुआ है। इसका आपको बाहर वाली साइड डबल शेप पे है। ये नीचे रबड़ लगी हुई है, स्लिप ना हो जाए। ये टॉप पे इसका हैंडल है जी, साइड पे कैरी करने के लिए, पकड़ने के लिए। डबल स्लाइड है इसमें, डबल तह लगी हुई है। ये टॉप पर इसका कवर है। ये देखें, थोड़ा सा स्लाइड किया, अब आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखें, साथ होल रखा हुआ है एयर के निकलने के लिए। ये देखें, डबल साइड है, ये सील लगी हुई है टॉप पे, उसका जो कवर है उस पे ढकने पे। ये देखें फ्रेंड, डबल साइड है। अगर हार्ड होगा तो बाहर इसका हार्ड नहीं जाएगी, बाहर गर्म नहीं होगा ये। तो फ्रेंड इसको बाय करना हो तो इसका लिंक मैं दे रहा हूँ वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। आप एक क्लिक करके आप इसको बाय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया है ये, मैंने noon.com से बाय किया है 40 रियाल का। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। तो जी हाँ फ्रेंड आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं, ये लंच बॉक्स है, इसका आज हम अनबॉक्स करेंगे। ये इसकी फ्रंट साइड है।